बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान बार बार रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ चिकन मलाई हांडी की रेसिपी। ये डिश अपनी नरमी और क्रीमी टेक्सचर की वजह से पहचानी जाती है। आज एक नए तजर्बे के साथ आपके सामने पेश कर रही हूँ जो आपके दिल को छू जाएगा। चिकन हमने ले लिया है, धो के साफ कर लिया है। प्याज हमने 2 अदद बड़े साइज की लेके बारीक काट ली हैं। साथ में ले लिया है जीरा 1 टेबलस्पून। मलाई हांडी को मज़ेदार बनाने के लिए हमने ऑयल और घी दोनों का इस्तेमाल किया है। 1 बड़ा चम्मच डाल रहे हैं ऑयल का और 1 बड़ा चम्मच हम डाल देंगे घी का। इसमें 2 चम्मच डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको हम फ्राई कर लेंगे 1 मिनट के लिए। और इसके बाद इसमें हम चिकन डाल देंगे। चिकन डालने के बाद हम चिकन को इसमें तेज़ी के साथ तेज़ फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। जब चिकन को तेज़ फ्लेम में फ्राई किया जाता है तो इसका जायका इसमें सील हो जाता है। 4 मिनट के लिए आप अच्छी तरह से इसे फ्राई करेंगे। प्याज और ज़ीरे को हम पीस लेंगे, चिकन को ढक देंगे। जब इसका बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा तो अब प्याज और ज़ीरा हम इसमें शामिल कर देंगे। चिकन का मसाले में फ्राई होने के बाद अपना टेस्ट इसमें सील हो चुका है और प्याज अब इसमें शामिल करके और ज़ीरा शामिल करके हम इसे मज़ीद एक क्रीमी टेक्सचर देंगे। थोड़ी देर चम्मच चलाकर हम इसे ढक देंगे और इसका पानी जो है वो ड्राई होने देंगे। आप जानते हैं कि प्याज जब डाली जाती है तो प्याज का पानी जो है वो काफ़ी मिकदार में रिलीज़ होता है। तो अब ढकने के बाद हम इसमें शामिल कर देंगे 1/2 टीस्पून हल्दी का, और ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें और चाहें तो स्किप कर दें। इसे अब हम पानी ड्राई होने के बाद फ्राई कर लेंगे और एक मरतबा फिर हमने इसे कवर कर दिया है। और इसके बाद आप देखें जब ऑयल इसका सेपरेट हो जाएगा तो अब हम इसमें डाल रहे हैं नमक और साथ में डाल देंगे हम रेड चिली पाउडर, जो इस मलाई बोटी को बहुत ही तीखा सा टेस्ट देगा। चूँकि इसकी असल जान जो है वो है मलाई और दही जो इसमें शामिल किया जाता है, तो ये रेड चिली के साथ एक बहुत ही तीखा सा टेस्ट बनकर तैयार होगा। तो अब हम डाल देंगे इसमें दही, और दही डालने के बाद हमने इसे मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर के लिए इसे कवर करेंगे ताकि सुरख मिर्च का तीखापन दही की खटास मिलकर एक ज़बरदस्त फ्लेवर पैदा करें। कवर करने के बाद हम इसमें शामिल कर देंगे सब्ज़ मिर्च। ये भी ऑप्शनल है, चाहें तो आप डालें, तो इससे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट बनेगा। हमने डाल देनी है इसमें क्रीम तकरीबन 1/2 कप, और आप पैकेट की भी यूज़ कर सकते हैं और घर में जो दूध पर क्रीम होती है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसमें आप ज़्यादा क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, पूरा पैकेट भी डाल सकते हैं, क्योंकि यही मलाई इस हांडी की जान होती है। मलाई डालने के बाद हल्की आंच पर हम इसको ढक कर पकाएंगे और यही इसकी लज़्ज़त का राज है। जब ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो हम इस पे धनिया डाल देंगे और हमारी मलाई हांडी एक नए अंदाज में मुनफरिद तरीके से हमने बनाकर तैयार कर ली है। और यकीन जाने इसका इतना ज़बरदस्त टेस्ट है। हल्की सी सुर्ख मिर्च ने क्रीम के साथ मिलकर ऐसा जादू जगाया है जायके का कि जब आप खाएंगे तो इंशाल्लाह वाह वाह कह उठेंगे। तो चिकन को हम प्लेट आउट कर लेते हैं। एक इजाफी टिप आपको बताती चलूं कि जब भी मलाई हांडी बनाए उसे धीमी आंच पे ढक कर पकाएं तो उसमें ज़बरदस्त लज़्ज़त पैदा होगी और उसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। चिकन हमारी बिल्कुल मक्खन की तरह मुलायम हो चुकी है, मुंह में जाते ही घुल जाएगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी मुनफरिद तरीके से बनाई गई चिकन मलाई हांडी की रेसिपी। आपको कैसी लगी कमेंट में राय दें। पसंद आई हो तो लाइक कर दें और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।